माउंट सिनाई में सबसे सब्सक्राइब होना चाहिए सभी से, देसी स्टाइल व्लॉगर सब। गुरु नानक में हो, जहाँ भी हो सब जगह सब्सक्राइब होना चाहिए। बच्चों के साथ सेलिब्रेट करेंगे। आओ भाई, ये दोनों बूसा अपने काशीपुर की हैं। तो भाई यहाँ अंकल लोग जो है ZX10R का फैन होते हुए, क्रेजी होते हुए, देख रहे हो आप पब्लिक रिएक्शन। भाई भाई के साथ में और भाई की तबीयत खराब है, ज्वाइन कर रहे हैं हमारे साथ में। सो राइट गाइस, स्वागत है आप सभी लोगों का एक और नए ब्रांड एपिसोड में। और आज है 15 अगस्त और होने वाली है बहुत ज़बरदस्त राइड। यहाँ GD अपनी वार्म अप हो चुकी है, रेड रूस्टर भी वार्म अप हो चुके हैं, इंस्टा 360 लग चुका है। और भाई अभी चल रहे हैं हम लोग मीटअप लोकेशन पर। और आज का व्लॉग भाई बहुत ज़बरदस्त होने वाला है, बिगेस्ट राइड होने वाली है अपनी सिटी की। तो मेक श्योर आप व्लॉग को पूरा वॉच करें। तो सभी को हैप्पी इंडिपेंडेंस डे भाई। और स्टार्ट करते हैं अपनी आज की राइड रूस्टर्स की आवाज़ के साथ में। सुन रहे हो, निकल चुके हैं भाई। गाय माता, हो भाई, रूस्टर अपना शुरू हो गया है अपना काम करना। तो सभी बच्चे लोग भाई अपने इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करने जाते हुए, और देख रहे हो अपने सद्दाम भाई आ रहे हैं भाई मुरादाबाद से। पहले उनको रिसीव करना है, फिर मीटिंग पॉइंट पर पहुंचेंगे। हमें एकदम ही मिल गए सामने अंकल, सामने दिखाई देंगे पुलिस वाले। भाई पहले हम चल रहे हैं फ्यूल स्टेशन, और जरा अपनी GD को फ्यूल अप कराते हैं। उसके बाद सद्दाम भाई लोगों को रिसीव करते हैं। आ गए भाई सद्दाम भाई लोग आ गए हैं सब। बहुत बढ़िया भाई, देख रहे हो सारे राइडर आ चुके हैं। और आज होगा कमाल धमाल शमाल, सारी चीज़ें एक साथ होने वाली हैं भाई आज। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया भाई। बिल्कुल सटीक टाइम पे पहुंचा हूँ मैं, 1 मिनट ना देर से और ना 1 मिनट जल्दी से, सही टाइम पे आ गया भाई। बढ़िया एकदम एक नंबर भाई। थोड़ा आगे पीछे लगा लो, आगे पीछे कर लो भाई सब लोग, किसी को प्रॉब्लम ना हो। क्या हाल है भाई, क्या हाल है, क्या हाल है भाई? कहाँ शादाब भाई, कहाँ है भैया? शादाब भाई कहाँ है हमारे? बढ़िया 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 बढ़िया, बस बढ़िया भाई। तुम्हारा इंतज़ार कर रहे थे, बिल्कुल आते ही बिल्कुल सही टाइम पे निकला हूँ मैं। इन लोगों को भी बुला लो, सबको इधर ही बुला लो, एक साथ ही चलेंगे। मैं तो काशीपुर से ही हूँ। हाँ, ये भाई लोग सब मुरादाबाद से, मैं काशीपुर से ही हूँ। कौन से स्कूल में पढ़ते हो? माउंट सिनाई में सबसे सब्सक्राइब होना चाहिए सभी से, देसी स्टाइल व्लॉगर सब। गुरु नानक में हो, जहाँ भी हो सब जगह सब्सक्राइब होना चाहिए। देख रहे हो भाई लोगों, देख रहे हो? चले तो भाई निकल रहे हैं अभी हम मीटिंग लोकेशन पर। देख रहे हो भाई रिएक्शंस, देख रहे हो? आज तूफान कट जाएगा, तूफान। ओहो, जाम भी लगेंगे भाई, आज खतरनाक जाम लगने वाले हैं भाई। अपना इंस्टा चल रहा है नहीं चल रहा है ये हमें पता नहीं चल रहा है। इसकी लाइट पता नहीं क्यों ब्लिंक नहीं कर रही है यार। शॉर्ट्स मिस ना हो जाए भाई, मैं नहीं चाहता कि शॉर्ट्स मिस हो। देख रहे हो भाई पीछे काफिला, देख रहे हो? और बच्चों के रिएक्शन देख रहे हो, छोटे छोटे। रुक लो। सो गाइस, अभी हम पहुंच चुके हैं अपनी मीटिंग लोकेशन पर, और मुझे नहीं लगता कि अभी यहाँ पर कोई भी आया होगा। तो फिलहाल भाई यहाँ कोई नहीं है, तो इधर बाइक्स वगैरह पार्क करवाते हैं ज़रा। और क्योंकि ट्रेंड से अपने पानी भरा हुआ है यार, यहाँ पर लोकेशन ख़राब हो रही है, वरना वहाँ हम अपना मीटिंग रखते। हाँ यार, ये लगा यार, यहाँ पानी भर रहा है, ये लोकेशन थी भाई, यहाँ बाइक से लगवाता। खड़े हो जाओ बस, अभी कॉल करता हूँ सबको। अबे यार लेट हो जाओगे भाई, लेट हो जाओगे पक्का? चलो हो गया। सो फाइनली गाइस, यहाँ से निकल रहे हैं सभी लोग। लाइनअप अपना हो चुका है, चेक कर सकते हो। उधर अपना लाइनअप देखो यार, और इधर लाइनअप देखो, काफ़ी अच्छी बाइक्स आई हैं। फिलहाल हम लोग NGO जाने वाले हैं। NGO में स्वीट डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे भाई, छोटे बच्चों के साथ सेलिब्रेट करेंगे। आओ
भाई बूसा बूसा फिनाली, चेक करो भाई, चेक करो सीन। भाई ये दोनों बूसा अपने काशीपुर की हैं। उतार दो और ये जा रहा है भाई पूरा ग्रुप अब एनजीओ की साइड जा रहा है। अपने सदाम भाई पीछे रह गए हैं, इधर वैभव भाई ने ज्वाइन किया है भाई। यहाँ मिलने वाले हैं पब्लिक रिएक्शन खतरनाक। भाई इंस्टा कहाँ है, इंस्टा कहाँ है, लगाओ ना भाई, यही तो रिएक्शन है, ये मिस कर रहे हो तुम। आपके ले लूंगा, आपसे ले लो, कोई नहीं बदला है। क्या नहीं, इधर तो साइड कर दो। हजार सीसी है अंकल, हजार सीसी है। तो भाई यहाँ अंकल लोग जो है ZX10R का फैन होते हुए, क्रेजी होते हुए, देख रहे हो आप पब्लिक रिएक्शन भाई। देख रहे हो बच्चा सामने कैसे घूर घूर के देख रहा है भाई। नजर लड़के की यहीं थी बिल्कुल। फाइनली गाइस अभी हम लोग आ चुके हैं ख्वाहिश एनजीओ पे, और यहाँ सारे बच्चे हैं, आयुष भाई रिप्रेजेंट कर रहे हैं इनको, और कुछ स्वीट्स वगैरह डिस्ट्रीब्यूट करेंगे अभी हम लोग। मतलब हम लोग कभी इधर आ जाओ यार, एक साइड खड़े हो जाओ। उस साइड खड़ा हो जाता हूँ। हाँ हाँ, अरे कहीं से भी खड़े हो जाओ। आओ आओ, तुम चॉकलेट देते रहो, एक लो। नो आप इधर चलो, फिर इधर आते रहो, जिसको मिल जाए इधर आते रहो। तो फाइनली गाइस हम आ चुके हैं भाई वैभव भाई के साथ में, और वैभव भाई की तबीयत खराब थी लेकिन फिर भी ज्वाइन कर रहे हैं हमारे साथ में। और यहाँ पर UP21 राइडर एंड वैभव दोनों मिलके जो है ना चॉकलेट्स में डील कर रहे हैं भाई इधर। तो सो भाई अभी हम एनजीओ से आ चुके हैं, और यहाँ देखो भाई अपने बाइक के लाइनअप पे कितनी ज़्यादा भीड़ है यहाँ। तो फिलहाल GT यहाँ से निकाल रहे हैं भाई, देखो तो सही यार क्या माहौल है। अब यहाँ से निकाल रहे हैं सीधा, और आगे हमारे राइडर्स वेट कर रहे हैं, उन लोगों के साथ कनेक्ट होते हैं, फिर मिलते हैं आप लोगों से। आम जैसी परिस्थितियाँ और स्थितियाँ बन गई हैं। चलो भाई चलो, हाँ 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 हाँ, खत्म हो जाएगा, खत्म। बहुत बढ़िया बर्नआउट भाई। ये वैभव भाई का छोटा सा बर्नआउट था। सो भाई अब सभी लोग यहाँ से निकल रहे हैं, आगे और भी राइडर्स हमारा वेट कर रहे हैं, तो उनको ज्वाइन करते हैं भाई। बहुत ज़्यादा रश वाली कंडीशन हो गई है, और देख रहे हो कितने ज़्यादा बाइकर्स हैं।